بسم الله الرحمن الرحيم In the name of Allah, the Beneficent, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما حمد وصلاة کے بعد آج انشاءاللہ اس درس میں اللہ کی توفیق سے جو موضوعات زیر بحث آئیں گی وہ سب سے پہلے حج کے شرائط حج کے شروط کیا ہیں اور اس کے بعد میں حج کی قسمیں کتنی ہیں اور تیسرا پوائنٹ ہوگا حج کے ارکان اور واجبات حج کے ارکان اور واجبات تو یہ تین انشاءاللہ باتیں بیان کی جائیں گی سب سے پہلی بات شروط الحج یعنی حج کن کے اوپر واجب ہوتا ہے کن کے اوپر فرض ہوتا ہے اور حج کی فرضیت اور وجوب کے لیے یا حج کی درستگی کے لیے کیا باتیں شرط ہیں اور کیا باتیں شرط نہیں ہیں یا کس کا حج اس کے لیے فرض حج کے لیے کفایت کرے گا اور کس کا حج کفایت نہیں کرے گا یہ ساری باتیں شروط کے طور پر دیکھی جاتی ہیں اور انشاءاللہ اسی پوائنٹ کو آج اس درس کے اندر سب سے پہلے بیان کیا جائے گا دیکھیں بہت ساری عبادتوں کے لیے صرف حج کی بات نہیں ہے بہت ساری عبادتوں کے لیے ایک ہی ساری عبادتوں کے لیے اسلام پہلی شرط ہے اسلام پہلی شرط ہے یعنی کہ کوئی کافر اگر اسلام کا کوئی عمل کرتا ہے تو اس کا وہ عمل پہلی بات نہ اس کے اوپر اسلام کا کوئی عمل فرض ہے اور اگر کوئی انجام بھی دیتا ہے تو نہ وہ عمل اس کا درست اور قابل قبول مانا جائے گا تو سب سے پہلی شرط جو ہمارے دین ہماری شریعت کے اندر شریعت کے احکام لاگو ہونے کی ہے وہ اسلام ہے جب تک بندہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ نہ پڑھ لے جب تک شریعت کے باقی احکام اس کے اوپر لاگو نہیں ہوتے باقی احکام اس کے اوپر لاگو نہیں ہوتے یہ بنیادی شرط ہے کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اسلام کے بارے میں آپ نے بیان فرمایا جبریل علیہ السلام کے سوال کے جواب میں اخبرنی علی الاسلام یہ سوال تھا جواب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عنایت فرمایا وہ یہ کہ ان تشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ وتقیم الصلاة وتؤتی الزکاة وتصوم رمضان وتحج البیت ان استطعت الیہ سبیلا تو یہ سب سے پہلی شرط ہے دائرہ اسلام کے اندر اسلام کی عمارت کے اندر داخل ہونے کے لیے جو دروازہ ہے وہ لا الہ الا اللہ ہے جب بندہ لا الہ الا اللہ پڑھ لیتا ہے اس کے بعد حتیٰ کی نماز اگر کسی نے اسلام قبول نہیں کیا ہے اور وہ پنج وقتہ نماز پڑھے جا رہا ہے تو پہلے نمبر پر نہ تو یہ نمازیں اس کے اوپر فرض تھیں اور اگر وہ پڑھ بھی رہا ہے تو یہ نمازیں اس کی پڑھی ہوئی قابل قبول نہیں ہوں گی سمجھئے تو سب سے پہلی شرط اسلام کی تمام یعنی شرائع کے لیے تمام احکام کے لیے یہ ہے کہ بندہ مسلمان ہو سب سے پہلے اسلام ہے حج بھی اسلام کے فرائض میں سے ایک فریضہ ہے ایک شعیرہ ہے اس کے لیے بھی وہی شرط ہے
इसके लिए भी वही शर्त है कि सबसे पहले बंदा इस्लाम के दायरे में दाखिल हो, मुसलमान बने, कलिमा पढ़े और उसके बाद फिर बाकी और शर्तों के साथ हज का फरीज़ा उसके ऊपर लागू होगा। खुसूसियत के साथ चूँकि मक्का के अंदर मक्का फतेह होने से पहले काफिरों का बोलबाला था, काफिरों का गलबा था और इसी वजह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का छोड़कर मदीना हिजरत करना पड़ा। उन लोगों का हज, याद रखें, हज इस्लाम से पहले भी लोग करते थे क्योंकि हज किसकी सुन्नत है? इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम की, समझ गए? वअज़्ज़िन फ़िन्नास बिलहज यातूका रिजालन, ये किसको हुक्म दिया गया था? इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया गया था। तो हज पहले भी वो लोग करते थे, जब तक तौहीद उनके अंदर थी, वो लोग तौहीद पर बाकी थे उस वक्त तक, वो लोग तौहीद की और अल्लाह की अल्लाह के बताए हुए तरीक़े के मुताबिक हज किया करते थे। और जब उनके अंदर गुमराही दाखिल हो गई, शिर्क दाखिल हो गया, बिदातें घुस आईं, मनमानी अपने ख्वाहिशात की पैरवी करने लग गए लोग, तो फिर क्या हुआ कि उन्होंने बहुत सारी चीज़ें रद्दो बदल कर ली, तब्दील कर ली, बिदातें दाखिल कर ली। अब मिसाल के तौर पर तलबिया पुकारने का क्या तरीक़ा है हमारा? लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हमद वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक, ये इस्लामी तलबिया है, ठीक है? लेकिन काफिर लोग कैसा तलबिया पुकारते थे? तलबिया पुकारते थे लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इल्ला शरीकन हुवा लक मलकत हुवा मा मलक, यानी ऐ अल्लाह हम हाजिर हैं तेरे दरबार पर, तेरे घर पर हज की अदायगी के लिए, तेरा कोई शरीक नहीं मगर वो तेरा शरीक है जिसको तूने शरीक कर लिया है। यानी उनके अकीदे के मुताबिक, और आज हमारे मुसलमान भाइयों में भी बहुत सारे लोगों को यही है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी बाज़ खुसूसियात अपने बाज़ वलियों को दे रखा है। मिसाल के तौर पर ये वली हमको फ़ायदा पहुंचा सकता है, ये वली हमको बेटा दे सकता है, ये वली हमको बेटी दे सकता है, ये वली हमारे बिज़नेस में फ़ायदा पहुंचा सकता है, ये हमको खसारे से बचा सकता है। अल्लाह ने, अगर आप सवाल करें, अगर आप उनसे पूछें कि भाई किन इन वलियों की आप इबादत क्यों करते हैं, तो ये कहेंगे नहीं नहीं, इनके अंदर अपने अंदर कुछ नहीं है, अल्लाह ने इनको इनायत फरमाया है, इनको दिया है अल्लाह ने, तो इसलिए इनके पास थोड़ी सी ताकत हो गई है। बिल्कुल बेआईन ही कुफारे मक्का का यही अकीदा था, ला शरीक लक इल्ला शरीकन हुवा लक मलकत हुवा मा मलक, तेरा कोई शरीक नहीं मगर वो शरीक जिसको तूने शरीक बना लिया हो, और फिर भी शरीक तो तूने बना लिया लेकिन तू ही उनका मालिक है, वो तेरे मालिक नहीं। देखिए कितनी वाज़ह चीज़ है कि क्या मानते थे, अल्लाह को ही वो मालिकुल मुल्क मानते थे, पूरी बादशाही रब्बुल आलमीन अल्लाह को ही, बस उनके अकीदे के मुताबिक ये लात को थोड़ी सी सलाहियत है, उज़्ज़ा को थोड़ी सी सलाहियत है, मनात को थोड़ी सी ताकत है, फ़लाँ को थोड़ी सी ताकत है, समझ गए? और जिस तरह हमारे मुसलमान भाई आज कहते हैं कि दरअसल हम इनकी पूजा नहीं करते, इनकी इबादत नहीं करते, इनकी परस्तिश नहीं करते, बल्कि इनको बाज़ अमाल अंजाम देकर इनको खुश करते हैं ताकि ये अल्लाह के पास हमारे लिए वासिता बन जाएं, वसीला बन जाएं, अल्लाह से हमको करीब कर दें, यही है। कुफार मक्का का भी बेआईन ही यही अकीदा था। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर बड़े ही खुले और साफ लफ्ज़ों में इरशाद फरमाया है, मा नअबुदुहुम इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा, हम जो 360 बुतों की पूजा करते हैं ये इसलिए नहीं करते हैं कि इनके अंदर कोई खुदाई ताकत है, नहीं, ये अल्लाह नहीं है, हमें मालूम है चित्र, अल्लाह तो वही एक है, लेकिन इनको बाज़ आमाल अंजाम देकर थोड़ा खुश कर देते हैं ताकि ये हमको अपने हमारे रब से करीब कर दें, इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा। तो देखिए कितनी इक्सानियत है, और हमेशा ये बात, यानी ये सिमिलरिटीज़ जो है
ये पाई जाती हैं, जो भी कौम या जो भी फ़र्द, जो भी जमात, जो भी मिल्लत तौहीद के रास्ते से हटती है, अपने नबी के रास्ते से हट जाती है, शिर्क के रास्ते पर आ जाती है, बिदातों के रास्ते पर चलने लगती है, तो उनके अंदर तमाम काफिरों की आदतें पाई जाने लगती हैं। किसी के अंदर ये है, किसी के अंदर वो है, किसी के अंदर वो है। तो ये मुशाबहत हमारे इस उम्मत के अंदर जो लोग मुशरिक हैं, मक्का के जो लोग मुशरिक थे, यही मुशाबहत है। ये लोग भी कहते हैं हम अल्लाह से कुर्बत के लिए इनको वसीला बनाते हैं, और वो लोग भी कहते थे यही बात कि हम अल्लाह से कुर्बत के लिए इन बुतों को, 360 बुतों को हम वसीला मानते हैं, अल्लाह से करीब करने का ज़रिया मानते हैं। तो कोई अब इसी तरह से काफिरों ने हज के अंदर बहुत सारी चीज़ें, यानी ये तो शिर्क भी दाखिल कर लिया था, उसके अलावा बहुत सारी चीज़ें अपनी मनमानी, अपने ख्वाहिशात की तकमील के लिए, उनको पैसा चाहिए, उनको अपना बिजनेस चाहिए उनको, तो ये हो गया कि नहीं। सुभान अल्लाह, कितनी इंसानियत है। आज भी जो लोग बहुत सारी जगहों पर कि नहीं आप लोग बहुत पापी हैं, आप लोग बहुत गुनहगार हैं, आप लोगों का चेहरा इस लायक नहीं है कि आप अल्लाह की बारगाह में हाजिर हों, आप मक्का के लोग भी जो मक्का से बाहर के हाजी आते थे उनको कहते थे कि तुम लोग बहुत गुनहगार हो और तुम्हारा कपड़ा गुनाहों से लतपत है, तुम हम मक्का वालों की ये खसूसियत है कि हम पाको साफ हैं, धुले हुए हैं, अगर तुमको हज करना है और खाने काबा का तवाफ करना है तो तुम अपने कपड़े में नहीं कर सकते, बल्कि हमसे कपड़ा ख़रीदो, उस कपड़े को पहनकर कर सकते, वरना अगर हमसे कपड़ा ख़रीदने का पैसा नहीं है तो नंगे तवाफ़ करो, लेकिन अपने कपड़े में तवाफ़ नहीं करो। इसलिए खाने काबा का आपको ताज्जुब होगा कि खाने काबा का तवाफ़ पहले लोग नंगे भी किया करते थे। मादरजाद, लेकिन जब इस्लाम आया, मक्का फतेह हो गया, सन 9 हिजरी में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनफसे नफीस नहीं गए, लेकिन हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को और उनके पीछे हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हज का रहनुमा बनाकर भेजा और ये ऐलान करवाया कि इन्नमल मुशरिकून नजस, मुशरिक जो हैं ये नापाक हैं, इसलिए अब आइंदा साल से कोई भी मुशरिक जब तक इस्लाम न ले आए, कलिमा पढ़कर पाक न हो जाए, शिर्क की गलाजत उतार न फेंके, जब तक मक्का में उसको आने की इजाज़त नहीं है। अब यहाँ तौहीद का बोलबाला हो चुका है, समझिए। तो ये यानी जो अहम बात थी वो इस बात से निकली कि सबसे पहले नंबर पर जो शर्त है वो इस्लाम की शर्त है, और ये सिर्फ हज के लिए नहीं बल्कि तमाम अहकाम शरीयत के लिए है। लागू होते कब? जब बंदा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ लेता है। अल्लाह तबारक तआला ने एक आयत करीमा के अंदर और इरशाद फरमाया, फरमाया वमा मनअहुम अन तुक्बल मिनहुम नफकातुहुम इल्ला अन्नहुम कफरू बिल्लाहि व रसूलिह। सदका खैरात तो सब करते हैं ना, कितने गैर मुस्लिम सदका खैरात करते हैं? बहुत करते हैं। बाज गैर मुस्लिम बाज मुसलमानों से भी ज़्यादा सदका खैरात करते हैं, लेकिन ये सदका व खैरात उनको अपनी आखिरत में कोई फ़ायदा पहुँचाने वाले नहीं है। क्यों? इसलिए कि उनका ये सदका अल्लाह के यहाँ कबूल ही नहीं होगा। क्यों? इसलिए कि वो लोग अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुफ्र करते हैं, कुफ्र का बर्ताव करते हैं, ईमान नहीं लाते, इस्लाम नहीं लाते, कलिमा नहीं पढ़ते, ठीक है। तो ये बहुत अहम मसला है। हम बहुत सारे लोग कभी कभी या ये कहूँ मैं अगर तो गलती नहीं है, जो लोग गैर कौमों से किसी न किसी शक्ल में मरूब हैं,
اور اپنے دین کے تعلق سے علم کی کمی ہے. وہ بہت سارے مواقع پر مثال دیتے ہیں, ارے تم سے تو اچھا فلا وہ ہندو ہے, فلا وہ کرسچن ہے, فلا وہ ہے, وہ دیکھو اتنے اچھے کام کرتا ہے, وہ دیکھو جھوٹ نہیں بولتا, وہ دیکھو کبھی دھوکہ نہیں دیتا, وہ ایسا ہے. صحیح ہے, پریکٹیکل میں دیکھا جائے تو واقعی بہت سارے مسلمانوں میں اس طرح کی برائیاں پائی جاتی ہیں اور غیر مسلموں میں اس طرح کی خوبیاں پائی جاتی ہیں. یہ بات سچ ہے, ٹھیک ہے. لیکن چونکہ یہ خوبی بغیر اسلام کے, بغیر کلمہ پڑھے ہوئے اللہ کے یہاں قابل اعتبار نہیں, اس لیے ان کا ان سے مرعوب ہونا یا ان کی مثالیں دینا یہ درست نہیں ہے, سمجھئے. ہاں ہمیں اپنے مسلمان بھائیوں کو نصیحت کرنی چاہیے, کیونکہ ہم یہ ساری تعلیمات, سچ بولنے کی تعلیمات, امانت داری کی تعلیمات, خیانت نہ کرنے کی تعلیمات, نگاہوں کی حفاظت کرنے کی, خیالات کی حفاظت کرنے کی, معاملات کے اندر دیانت داری برتنے کی, بلکہ اپنی پوری امت کے افراد کے لیے خیر خواہی کا جذبہ رکھنے کی, یہ سب تو ہماری اسلام کا اٹوٹ حصہ ہے. لیکن یہ ہمارے مشکل ہے کہ ہم بدعمل ہو گئے ہیں, ہم نے اسلام کی تعلیمات کو پس پشت ڈال دیا ہے, ہم صرف نام کے مسلمان رہ گئے ہیں. ورنہ جو بھی بندہ حقیقی مسلمان ہوگا تو اس حقیقی مسلمان کے اندر توحید کے ساتھ, اللہ کی بندگی کرنے کے ساتھ یہ اخلاقی خوبیاں, یہ معاملات کی خوبیاں ان کے اندر اوروں سے زیادہ ہوں گی. کیوں؟ ایک مسلمان آدمی جب سچ بولتا ہے تو اس کے پیچھے اس کے دل میں یہ نیت رہتی ہے, سچ بولنا اللہ کو پسند ہے, جھوٹ بولنا اللہ کو ناپسند ہے, اس لیے میں جھوٹ نہیں بولتا, اس لیے میں سچ بولتا ہوں, یہ نیت ہوتی ہے. لیکن بہت سارے جو غیر قوم کی بات, غیر مسلم کی بات کرتے, وہ اللہ رب العالمین نے کسی کی فطرت میں ڈال دیا ہوتا ہے کہ وہ لوگ سچ بولتے ہیں, یا اپنی دنیا داری کے لیے. بہت سارے بزنس مین, یہ پریکٹیکل ہے, پریکٹیکل ہے, بہت سارے بزنس مین نان مسلم مسلمانوں سے زیادہ امانت دار ہوتے ہیں, لیکن اس امانت داری کے پیچھے ان کو کیا راز کیا ہوتی, نیت ان کی کیا ہوتی, نہیں بھائی بزنس کرنا ہے اگر ٹھیک سے تو ہم کو امانت داری کو لازم پکڑنا ہوگا, تبھی جا کر ہم بزنس میں کامیاب ہوں گے, تبھی جا کر ہم بزنس میں کامیاب ہوں گے. تو وہ اس لیے امانت داری کرتے ان کو. چونکہ آپ کیا تصور کر سکتے ہیں کہ جس بندے کو اپنی اس دنیا کی زندگی کے بعد کی زندگی کا کوئی عقیدہ ہی نہ ہو, تو وہ اپنی اس امانت داری یا سچائی یا جو بھی خوبیاں ابھی ہم نے ذکر کی ان کے پیچھے اس کو کوئی دور رس نتیجے کی امید تو ہوگی نہیں, یا یعنی انجام کی کہ اس دنیا کے بعد والی زندگی میں ہم کو اس کا فائدہ ملنے والا ہے. اس لیے جو کچھ بھی اس کی نیت ہے اور جس وجہ سے وہ یہ سارے کام کرتا ہے, وہ اسی دنیا کے اندر ہم بزنس اچھا کریں گے, پارٹیاں بھروسہ کریں گے, کسٹمر بھروسہ کریں گے, ہم ہمارا بزنس اچھا چلے گا, اور بہت ساری باتیں سب کے اندر یہی بات ہے. بہرحال اس نقطے پر کافی بات لمبی ہو گئی. دوسری شرط کیا ہے, وہ بھی تکالیف شرعیہ کے لیے شرط ہے کہ بندہ عقل مند ہو, عقل مند ہو, اس کی عقل زائل نہ ہوئی ہو کسی وجہ سے, اور نیت اور اخلاص نیت کا جو کنسیپٹ ہے, مفہوم ہے, وہ اسی کے ساتھ جڑا ہوا ہے, عقل کے ساتھ. جس بندے کے پاس عقل نہیں ہوتی ہے تو اس کی نیت کا اعتبار نہیں ہوتا, کیونکہ اس کی نیت مبنی پر عقل نہیں ہوتی ہے. ایک پاگل آدمی ہے, آپ بغل سے آپ کے گزر رہا ہے, آپ کو خطرہ ہوتا ہے کب اٹھا کے پتھر مار دے کس کو, ہے کہ نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کو معلوم نہیں کہ میں کیا کرنے جا رہا ہوں, اس کے پیچھے کوئی نیت نہیں ہے. لیکن عقل, اب آپ دیکھیں گے ایک سوئے ہوئے بندے کی کسی حرکت کا شرعاً کوئی اعتبار نہیں, جو پاگل ہو گیا اس کی کوئی اعتبار نہیں, جو بے ہوش ہو گیا اس کا کوئی اعتبار نہیں. تو شریعت کے اندر کیا چاہیے, تکالیف شرعیہ, مکلف ہونے کے لیے عقل چاہیے, بندہ عقل مند ہو, ٹھیک ہے. اور ایک تیسری شرط, بلوغت,
بلوغت یعنی مکلف ہونے کے لیے مسلمان آدمی کو اسلام کے ساتھ عقل مندی کے ساتھ بالغ ہونے کی شرط ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث ارشاد فرمائی ہے کہ تین لوگوں کے اوپر سے قلم اٹھا لیا گیا ہے، یعنی ان کو مکلف نہیں کیا گیا ہے. کون ہے تین لوگ؟ وہ مجنون یہاں تک کہ اس کو عقل آ جائے، اس کو عقل آ جائے، اور سویا ہوا آدمی. میں نے ابھی کہا نا عقل کے نقطے میں کہ عقل کسی بھی وجہ سے زائل ہو گئی ہو، زائل ہو گئی ہو یا ناقص ہو گئی ہو. اب پاگلوں میں بھی کیٹیگریاں ہوتی ہیں نا، ایک بالکل پاگل ہوتا ہے کہ اس کو بالکل اپنا بھی خیال نہیں رہتا ہے، ایک ہوتا ہے کہ نہیں، بہت ساری سنجیدہ چیزیں اس کی سمجھ میں نہیں آتی ہیں، لیکن کم سے کم اس کو اپنے کھانے کا، اپنے پہننے کا، اپنے پردے کا، ان سب چیزوں کا لحاظ رہتا ہے، خیال رہتا ہے. سمجھ گئے؟ تو جو بھی ہے، اچھا ایک سویا ہوا بندہ. اب یہاں جو پاگل ہے، پاگل کی پوری عقل زائل ہو گئی ہے، لیکن سوئے ہوئے بندے کی پوری عقل تو زائل نہیں ہوتی ہے، وقتی طور پر اس کی عقل کے اندر نقص طاری ہو جاتا ہے، حتیٰ کہ اس یعنی نقص طاری ہونے کی وجہ سے بھی اس کو غیر مکلف کر دیا گیا شریعت کے اندر. اب اگر کوئی سویا ہوا آدمی نیند میں بڑبڑا رہا ہے، کسی سے کچھ وعدہ کر لیا، کسی کو گالی دے دیا، کسی کے اوپر کوئی تہمت لگا دیا، بڑبڑا رہا ہے، نیند کے اندر ہوتا ہے نا، کچھ لوگوں کو بولنے کی عادت ہوتی ہے، تو اس کو سزا ملے گی؟ اس کے ان حرکات کا اعتبار ہوگا؟ نہیں، کوئی اعتبار نہیں ہوگا، کیونکہ وہ سویا ہوا ہے. بچے کا بہت سارے، یہ تو ہم لوگ بھی اپنے سماج میں بھی جانتے ہیں، کوئی غلطی بچہ کرتا ہے تو کہتے ہیں بھائی بچہ ہے، چھوڑو اس کو. اللہ رب العالمین نے بھی اس بچے کی کے بچپنے کا اعتبار کیا ہے، جب تک کوئی بچہ بالغ نہ ہو جائے، جب تک اس کے اوپر تمام احکام شریعت لاگو نہیں ہوتی. ہاں کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ اگر بچہ انجام دیتا ہے تو شریعت کے اندر، یعنی اس کے اوپر فرض نہیں ہے وہ، لیکن اگر انجام دیتا ہے تو اس کو درست مانا جائے گا، درست مانا جائے گا. اب حج ہے، حج کا معاملہ، بچے پر حج فرض نہیں ہے، لیکن اگر کوئی بچہ حج کر لیتا ہے، اس کے ماں باپ اس کو کرا دیتے ہیں، چاہے وہ 6 مہینے کا بچہ ہو، 3 مہینے کا بچہ ہو، 1 مہینے کا بچہ ہو، حج اگر کرواتے ہیں اس کے والدین، تکلیف اٹھاتے ہیں، تو حج اس کا درست مانا جائے گا، اجر ماں باپ کو ملے گا جو لوگ مشقت اٹھا رہے ہیں اس کو حج کرانے میں. لیکن جب یہ بچہ بالغ ہوگا تو اس کو جو اسلام میں زندگی میں ایک بار حج جو فرض ہوتا ہے، وہ حج اس کو کرنا پڑے گا، حج اس کا درست ہوگا لیکن فریضہ حج کے لیے کافی نہیں ہوگا. اب نماز، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے عمر کے بچے کو نماز پڑھنے کے حکم دینے کے لیے کہا ہے؟ فرمایا 7 سال کے بچے. 10 سال کے بچے کو مارنے کا حکم فرمایا، تو پڑھتے ہیں نماز تو درست مانا جائے گا، لیکن اگر 9 سال کا بچہ ہے آپ کا، کسی ٹائم کی نماز اس نے نہیں پڑھی، تو کیا وہ گنہگار ہوگا، مکلف ہو چکا ہے؟ نہیں نہیں. تو اسی طرح سے یعنی اسلام کے ساتھ، عقل کے ساتھ بلوغت یہ شرط ہے بہت ساری عبادتوں کے لیے، اور حج کے لیے بھی یہ شرط معتبر ہے شرعاً. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک قافلے سے آپ کا گزر ہوا، آپ ان کو نہیں جانتے تھے، وہ آپ کو نہیں جانتے تھے. آپ نے پوچھا بھئی کون لوگ ہیں، انہوں نے اپنا تعارف کرایا، قبیلہ وغیرہ نہیں بتایا، کہا ہم تو مسلمان لوگ ہیں. ٹھیک ہے، انہوں نے پوچھا آپ کون ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں رسول اللہ ہوں، اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوں. تو اسی قافلے سے ایک عورت نے، خاتون نے، ایک بچے کو گود میں لیے ہوئے تھی، اوپر اٹھایا تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دیکھ لیں. فرمایا علی هذا حج، کیا اس بچے کا بھی حج ہو جائے گا؟ کچھ لوگ اس کا ترجمہ کرتے ہیں کیا اس بچے پر بھی حج ہے، یہ ترجمہ صحیح نہیں ہے، کیونکہ بچے پر حج نہیں ہے، بچے پر حج واجب نہیں ہے، لیکن
अगर ये बच्चा हज करे तो क्या इसका भी हज दुरुस्त होगा? सवाल ये है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नाम वलके अजर, हाँ इस बच्चे का हज भी दुरुस्त होगा और तुमको इसका अजर मिलेगा। क्योंकि मशक्क़त कौन उठा रहा? ये माँ बाप उठा रहे या माँ उठा रही है उस सवाल की सिचुएशन में। तो इससे पता चलता है कि हज दुरुस्त होगा बच्चे का, लेकिन ये फरीजे के लिए काफ़ी नहीं होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, वो सुनन बैहकी में है, मुस्तदरक हाकिम में है, और भी वो क्या है कि हर वो बच्चा जो बालिग होने से पहले हज कर ले, बालिग होने से पहले हज कर ले, जब वो बालिग होगा तो उसको हज करना पड़ेगा। समझ गए? और इसी तरह की रिवायत ग़ुलाम के बारे में है। ग़ुलाम अभी बात आ रही है, वो भी हज करने के लिए शर्त है या हज के फरीजे के लिए शर्त है। ग़ुलाम जो ज़र ख़रीद ग़ुलाम होते, जो पहले चलता था सिस्टम, कि जिस तरह आप गाड़ी ख़रीदते हैं, गाड़ियों का मारा बाज़ार लगता है, उसी तरह से पहले ग़ुलामों का बाज़ार लगता था। पैसा लेकर पैसे वाले जाते थे और जिसके पास वो ग़ुलाम है उसको पैसा देकर जो भी तय होता था और ख़रीद कर ले आते थे। तो वो ग़ुलाम अपने आका का, जिसने उसको पैसा देकर ख़रीदा है, वो उसका ममलूक होता था, उसकी मिल्क होती थी। समझिए, तो ऐसे ग़ुलाम के लिए अगर वो ग़ुलाम भी हज कर ले ग़ुलामी की हालत में तो हज उसका दुरुस्त होगा। ऐसा नहीं कि हज उसका बातिल होगा, हाँ फ़र्ज़ नहीं है उसके ऊपर, लेकिन अगर हज कर ले तो हज दुरुस्त होगा। लेकिन जब वो आज़ाद कर दिया जाएगा कभी अपनी ज़िंदगी में, तो फिर उसको फरीज़े, अब आज़ाद हो गया ना, अभी उसके ऊपर हज फ़र्ज़ हो गया, तो अब हज का फरीज़ा उसके ऊपर लागू हो गया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस में यही है कि जो ग़ुलाम हज कर ले आज़ाद होने के बाद, इसको दूसरा हज जो फरीज़ हज इस्लाम का है वो उसको अदा करना पड़ेगा। तो तीन शर्तें आपके सामने आ गईं, मुसलमान होना शर्त है और अक्लमंद होना शर्त है और बालिग होना शर्त है। चौथी शर्त क्या है? चौथी शर्त ये है कि बंदा आज़ाद हो, आज़ाद हो। याद रखें, यहाँ जितने लोग भी हम काम करने वाले हैं, भले ही कफ़ील इजाज़त नहीं दे, आप उसकी फर्माबरदारी करें क्योंकि आपका उसके साथ एग्रीमेंट है, ठीक है, उस एग्रीमेंट में हज की इजाज़त देना शामिल नहीं होता है, तो आप उसको ये लान तान और ये कि देखो ये कैसा मुसलमान है, हमको हज के लिए उमरे के लिए वक्त नहीं देता है, अगर वो दे तो उसकी मेहरबानी है, लेकिन याद रखें कि यहाँ आप उसके ज़रख़रीद ग़ुलाम नहीं हैं, आपके ऊपर हज फ़र्ज़ है। हाँ, आपको मौका मिले तो अदा कीजिए, जब मौका मिले तब अदा कीजिए। समझ गए? वो क्या बात आएगी उस दूसरी वाली शर्त में, या पांचवी शर्त जो अभी इस दर्स में मैं जिक्र कर रहा, उसमें आएगी बात कि भाई आपके ऊपर हज तो फ़र्ज़ है, लेकिन अब आप मुस्तती हैं हज करने के, आप तो बंधे हुए हैं किसी के साथ, आपका एग्रीमेंट है, और अगर वो इजाज़त नहीं देगा तो फिर आप हज करने नहीं जा सकते, इसलिए आपके ऊपर हज फ़र्ज़ होने के बावजूद हज करने की ताकत में कमी है, आपकी इस्तेआत में कमी है, इसलिए आप हज करने नहीं जा सक रहे हैं। तो ये जो चौथी शर्त है ये आज़ाद होना, मुकम्मल आज़ाद होना। कभी कभी ऐसा होता था कि दो आदमी मिलकर ग़ुलाम ख़रीद लेते थे, दो आदमी मिलकर ग़ुलाम ख़रीद लेते थे, और आपस में तय होता था मिसाल के तौर पर कि भाई सुबह से दोपहर तक हमारे पास ये बंदा काम करेगा, हमारी खिदमत करेगा, और दोपहर के बाद शाम तक आपकी खिदमत करेगा, ठीक है। अब दोनों ने ख़रीद दिया, दोनों में से किसी एक को अल्लाह के लिए अपने हिस्से की ग़ुलामी आज़ाद करने की नीयत आ गई, उसने कहा भाई ठीक है मेरा हिस्सा मैं आज़ाद कर रहा हूँ, तो बंदा आधा आज़ाद हो गया लेकिन आधा भी बाकी है। समझ गए? अब वो सुबह से दोपहर तक के वाले हिस्से का बंदा अगर हो गया तो अब ये क्या कर सकता है? दोपहर तक अपनी कमाई कर सकता है, दोपहर से लेकर शाम तक वो दूसरे बंदे का ग़ुलाम होगा, उसके पास काम करेगा, लेकिन यहाँ क्या है, अभी वो आधा आज़ाद हुआ है, मुकम्मल आज़ाद नहीं। तो इसके लिए क्या चाहिए? हज के फ़र्ज़ होने के लिए मुकम्मल आज़ादी की शर्त है, अधूरी आज़ादी नहीं चाहिए।
उसके बाद इस्तेताअत का मसला, इस्तेताअत का मसला देखिए, ये तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, चूँकि हज का मामला ऐसा है कि इसमें कुछ ज़्यादा ही ताकत की ज़रूरत है। अब देखिए, आप नमाज़ पढ़ते हैं जब, तो नमाज़ पढ़ने के लिए आपके पास माली ताकत की तो ज़रूरत नहीं है, हाँ जिस्मानी ताकत की ज़रूरत है, लेकिन अल्लाह ने दर्जा बंदी कर दी है ताकत की। अगर आपके पास मुकम्मल नमाज शरीयत के यानी तरीक़े के मुताबिक, सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली के मुताबिक नमाज अदा करने की ताकत है, तो आप उसी तरह नमाज पढ़ेंगे। अब उसमें से एक चीज़ की ताकत नहीं है, खड़े होने की ताकत नहीं है आपके पास, तो आप बैठ कर नमाज पढ़ेंगे। बैठ कर भी नमाज पढ़ने की ताकत नहीं है, तो आप लेट कर नमाज पढ़ेंगे। उसमें करवट होना, हाथ और पैरों को हरकत देने की ताकत है तो वो करेंगे, नहीं तो इशारा करके नमाज पढ़ेंगे। आखिरी मरहला है, अगर आपका दिमाग ज़िंदा है, दिमाग ज़िंदा है, बहुत सारे लोग बदन शल हो जाता है लेकिन दिमाग ज़िंदा रहता है, ये मसला बहुत ज़रूरी है मालूम होना चाहिए, तो वो अपने दिमाग के तखय्युल से नमाज पढ़ेगा। हरकत कोई नहीं, क्योंकि हरकत करने की ताकत नहीं है, हाथ पैर चल रहे। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए, सेहत और तंदुरुस्ती अदा फरमाए, लेकिन वो दिमाग से, हाँ अभी मैं तकबीर तहरीमा कर रहा हूँ, मैं क़याम की हालत में हूँ, अभी मैं रुकू की हालत में मुंतकिल हो गया, फिर खड़ा हुआ, सजदे किया, जो भी है अपनी नीयत के मुताबिक वो नमाज अदा करेगा। समझ गए ना? तो इसमें आप ताकत का, ज़कात का मामला क्या है, उसमें बदनी ताकत की ज़रूरत नहीं है, उसमें बदनी ताकत की ज़रूरत नहीं है। आपके पास माल है निसाब तक पहुँचा हुआ, एक साल गुजर गया उस पर, तो आपको ज़कात देनी है। माल नहीं है तो ज़कात नहीं है, समझिए। रोज़ा रखना, माल की ज़रूरत तो वहाँ भी नहीं है लेकिन आपको ताकत चाहिए रोज़ा रखने की, इस्तेताअत। लेकिन हज का मामला, हज में आपको सेहत तंदुरुस्ती भी भरपूर चाहिए, माल भी चाहिए, रास्ते की रुकावटें भी ख़त्म होनी चाहिए, कानून और मुल्क का सिस्टम भी आपके साथ होना चाहिए। ये सारी चीज़ें जब साजगार माहौल बन जाएगा तो आपके ऊपर फिर हज फ़र्ज हो जाएगा, ठीक है। तो ये इस्तेताअत का मसला हज के अंदर चूँकि कुछ ज़्यादा ही ताकत की ज़रूरत थी, इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ भी फरीज़े हज का ज़िक्र किया है, वहाँ पर इस्तेताअत को उसी वक्त जिक्र किया। बाकी चीज़ों में इस्तेताअत की शर्त आम दलीलों से है, आम दलीलों की बुनियाद पर है, लेकिन हज के लिए खास दलील है। हज के लिए खास, वलिल्लाहि अलन्नासि हज्जुल बैति मन इस्तताअ इलैहि सबीला, ठीक है। अल्लाह के लोगों पर हज करना फ़र्ज है, किसके लिए? जिसके पास हज करने की ताकत हो उसके। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ तशहद अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह व तुकीम अस्सलाह व तुती अज़्ज़का व तसूम रमदान, आखिर में आकर के व तहज्जुल बैत इन इस्तताअता इलैहि सबीला, चार चीज़ों में इन इस्तताअता इलैहि सबीला नहीं फरमाया आपने, लेकिन हज का जब जिक्र किया तो आपने फरमाया इन इस्तताअता इलैहि सबीला। इसका मतलब ये हुआ कि हज के लिए स्पेशल इस्तेताअत की बात शरीयत के अंदर की गई है, और वो यही चीज़ें हैं, आपके पास सफ़र करने की ताकत हो, सफ़र की मशक्क़तें बर्दाश्त करने की ताकत हो, चलने की या सवारी पर बैठने की ताकत हो। एक सहाबी सवारी पर नहीं बैठ सकते थे, उनके गार्जियन ने कहा कि हमारे फला शख्स वालिद हैं गालिबन, वो सवारी पर नहीं बैठ सकते, क्या मैं उनकी तरफ से हज कर सकता हूँ? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया हाँ, क्योंकि उनके पास ताकत नहीं है। तो एक बंदा साहिब फराश बिस्तर पर लेटा हुआ है, अब वो कैसे हज करेगा? किसी के पास माल ही नहीं है, माल भी है तंदुरुस्ती भी है लेकिन रास्ता पुरअमन नहीं है। पहले जैसा होता था, रास्ते में कज़ाक होते थे, लुटेरे होते थे, बदमाश होते थे, डाकू होते थे, वो माल भी लूटते थे और जान भी ले लिया करते थे। तो अगर ऐसी सूरत हाल किसी के सामने है
तो अल्लाह रब्बुल आलमीन बंदों से बंदगी चाहता है, बंदों की जान नहीं चाहता, समझ गए? तो इसलिए यहाँ पर वो बंदा गैर मुकल्लफ माना जाएगा क्योंकि उसके पास ताकत नहीं है। तो बहरहाल ये पांच शर्तें, ये अहम शर्तें हैं सबके लिए। ख़वातीन के ताल्लुक़ से एक दो शर्त इसी के साथ और मिलाई जाएगी। पहली शर्त क्या है कि खातून के पास सफ़र करने के लिए उसका महरम हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई भी खातून बग़ैर मुहरिम के सफ़र ना करे। एक सहाबी सुन रहे थे इस हदीस को, उन्होंने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी बीवी हज पर गई है और मेरा नाम फला गज़वे में लिखा हुआ है, मैं तो गज़वे में जाऊँगा, मेरी बीवी हज करने गई है। आपने कहा कि वो गज़वे से नाम तुम्हारा काट दिया जा रहा है, जाओ अपने बीवी से जा मिलो और बीवी के साथ हज करो, यानी बीवी को हज कराओ साथ में, अकेले उसको तुमने भेज दिया है, तुम जल्दी उसके साथ जाओ, समझिए। और इसी तरह एक शर्त और कि अगर किसी खातून का के शौहर का इंतकाल हुआ हज से थोड़े दिन पहले, यहाँ तक कि हज का मौसम आया और अभी उसकी इद्दत ख़त्म नहीं हुई है, तो वो इद्दत के अंदर हज करने नहीं जा सकती है क्योंकि इद्दत के अंदर उसको घर में रहना है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आता है कि वो रास्ते से ऐसी ख़वातीन को वापस कर दिया करते थे जिनके बारे में पता चलता कि इद्दत की हालत में है, समझिए। तो इसलिए ख़वातीन के लिए ये दो इजाफी शर्तें हैं, एक तो मुहरिम का पाया जाना और दूसरे उनका इद्दत में ना होना, यानी बेवगी की इद्दत में, वफात की इद्दत में। तो ये दो शर्तें ख़वातीन के लिए और अलग हैं। अब यहाँ बहुत सारे हमारे भाई, मैं बारहा कहता हूँ, आप दीन का जो अमल भी अंजाम दें लिल्लाह अंजाम दें, अल्लाह के लिए। और जब आपके अंदर ये जज्बा होगा कि आप अल्लाह को खुश करने के लिए वो अमल करेंगे तो फिर अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक ही करेंगे। क्यों? किसी की रज़ा आपको उसकी मर्ज़ी के मुताबिक ही हासिल हो सकती है, उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ वर्जी करके आपको उसकी रज़ा हासिल नहीं हो सकती। बहुत सारे भाई हमारे जज्बात, अरे हम इतने दिन से सऊदी कमा रहे हैं और अब्बा का तो इंतकाल हो गया, कोई बात नहीं, लेकिन अम्मा को हज कैसे नहीं कराएं हम? फिर क्या करते हैं? ज्यों त्यों करके, चाहे विजिट पे बुलाकर, चाहे उनको अकेले किसी काफिले में बुलाकर हज करा देते हैं। कभी कभी इतने साल से वो बीवी उधर से प्रेशर बनाती ही नहीं, मुझे भी अपना तो कर लिया हज और मुझे नहीं कराया, हैं तो अच्छा ठीक है तुम भी आ जाओ कर लो। लेकिन ये हज क्यों कर रहे हैं हम? हज का अजर आपको पहले दर्स में बताया गया था, वल हज्जुल मबरूरु लैस लहु जज़ाउन इल्लल जन्ना। लेकिन कौन सा हज? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज के साथ मबरूर का कलिमा लगाकर उसी वक्त ये बता दिया कि उस हज का बदला जन्नत मिलेगा जिस हज को अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक बग़ैर किसी अल्लाह और उसके रसूल के ख़िलाफ़ वर्जी के किया गया हो। या तो आप सफ़र के पहले कदम से ही बग़ैर मुहरिम के सफ़र करा रहे हैं, अल्लाह की पहली मंजिल पर ही, पहले कदम पर ही ख़िलाफ़ वर्जी हो रही है आपको, फिर ये आपका हज हज मबरूर कैसे होगा? हाँ, हो सकता है फरीज़ा अदा हो जाए, फरीज़ा अदा हो जाएगा, लेकिन हज मबरूर होने की जो शर्त है, उलमा ने कहा कि हज के अंदर मुखालफात का इरतकाब ना किया गया हो, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़े की ख़िलाफ़ वर्जी ना हुई हो, पहले ही कदम में ख़िलाफ़ वर्जी हो रही है। तो इसलिए जज्बात में आकर दीन का कोई काम नहीं करना चाहिए। रिया, दिखावा, लोगों की ज़बान बंद करना, लोगों के सामने अपने चेहरे के पानी को बाकी रखना और ये नीयत लेकर नहीं, ये सब इस्लाम के अंदर नहीं चलता। ये सब जज्बातियत की बातें हैं, ये सब दिखावे की बातें हैं। आप अपने आप को लोगों के सामने सुरखुरु करना चाहते हैं अल्लाह की मुखालफत लेकर के, ये दुरुस्त नहीं है।
तो बहरहाल ये चंद शर्तें, इन्हीं के साथ हज फ़र्ज़ होगा और इन्हीं के साथ आपका हज शरान मुअतबर होगा। दूसरा नुक्ता मैं मुख्तसर में बयान करूंगा क्योंकि इंशाल्लाह क्या करूं मैं, ताखिर से दर्स शुरू करना पड़ता है। दूसरा नुक्ता हज की किस्में हैं, हज की किस्में यानी बंदा जो अब आपने हज की फजीलत जान ली, उसकी फ़र्जियत जान ली, उसकी अहमियत जान ली, उसके शुरूत आपने जान लिए, अब हज करना है आपको, ठीक है, तो कितने तरह का हज कर सकते हैं आप, कितने तरह का हज कर सकते हैं आप और उसमें कौन सा हज उसकी फजीलत बनिस्बत ज़्यादा है, वरना तीनों हज हज हैं, तीनों में से कोई भी यानी तीन हज की तीन किस्में हैं, मैंने बताने से पहले तीनों की बात कर दी, हज की तीन किस्में हैं, ठीक है, इंशाल्लाह बयान करता हूँ। ये तीनों किस्में कोई भी मुसलमान कर सकता है बुनियादी तौर पर, और जो भी इन तीनों किस्मों में से जो कोई किसी किस्म का भी हज करेगा तो उसने फरीज हज अदा किया, ठीक है। ये तीन किस्में कौन कौन सी हैं, सबसे पहले नंबर पर हम बयान करते हैं हज तमत्तो। हज तमत्तो इख्तिसार के साथ ताकि आप समझ लें हज तमत्तो क्या है, कि हाजी हज के महीनों के अंदर हज की नीयत लेकर आता है, मीकात पहुंचता है, यहाँ पर पहले नंबर पर वो उम्रे की नीयत करता है, किस चीज़ की नीयत करता, उम्रे की नीयत करता है, और फिर खाने काबा पहुँचता है, उधर तवाफ़ करता, सही करता और बाल कटाता, यानी मुकम्मल उम्रा जो आप आम दिनों में करते हैं ना, वही आप यहाँ हज के दिनों में पहुँच कर कर लेते हैं, ठीक है। करने के बाद आप मक्का में बाकी रहते हैं, जब 8 जुलहिज्जा, जुलहिज्जा की 8 तारीख आती है तो आप मक्का के जिस हिस्से में भी क़याम पज़ीर हैं वहीं से आप हज का अहराम बांध कर और फिर मुकम्मल हज अदा करते हैं, ठीक है। ये कौन सा हज है, हज तमत्तो, यानी एक ही सफ़र में आप दो अजीम इबादतों का फ़ायदा उठाएं, समझ गए, तो यह है हज तमत्तो। दूसरा हज हज किरान, हज किरान उसकी तफसील क्या है, हाजी हज के महीनों में आता है, हज के महीने कब से शुरू होते हैं, शव्वाल से, ठीक है, शव्वाल की पहली तारीख, वो मीकात पहुंचकर हज और उम्रे का एक साथ नियत करता है, एक साथ दोनों को एक साथ बोलता है और दोनों की नियत उसके अंदर होती है एक साथ, कैसे बोलता, तलबिया कैसे पुकारना, एहराम कैसे बांधना, अल्लाहुम्मा लब्बैक हज्जन व उम्रतन, दोनों एक साथ, ठीक है। पहले में कैसे था, अल्लाहुम्मा लब्बैक उम्रतन, इतना भी काफ़ी है, और बाज़ उलमाए किराम यानी मजीद वजाहत के लिए मुतमत्तियन बिहा इलल हज का कलिमा पढ़ाते हैं, वरना ज़रूरत नहीं है उसकी, अल्लाहुम्मा लब्बैक उम्रा काफ़ी है। दूसरे हज किरान में मैंने कहा दोनों को हज और उम्रा को मिलाकर अदा करना, मिलाकर अदा करना, इस मिलाने का अमल शुरू होता है आपकी नीयत में तो पहले से है कि मैं दोनों को मिलाकर करूंगा, नीयत तो पहले से है। इसकी शुरुआत कहाँ से होती है, जहाँ से आप एहराम मानते हैं, एहराम का तलबिया पुकारते हैं, अल्लाहुम्मा लब्बैक हज्जन व उम्रतन, ए अल्लाह मैं तेरे दरबार पर हाजिर हूँ हज और उम्रा को इकट्ठा अदा करने के लिए, ठीक है, हो गया आपका। अब इस हज में हज किरान और हज इफराद तरीक़ा की अगर बात की जाए तो दोनों में सिर्फ और सिर्फ दो नुक्ते का फ़र्क है, वरना बाकी अमल एक ही है। हज किरान में आपने हज और उम्रे का अहराम इकट्ठा बांधा, मक्का पहुंचकर आप तवाफ करेंगे, सही के लिए आपको इख्तियार है, चाहें तो उसी वक्त सही करें नहीं तो मौखर करें सही, कोई मसला नहीं है। अब आपने तवाफ़ कर लिया, सही किया या नहीं किया, अब आपको अहराम नहीं खोलना है, पहले में क्या था, उम्रा करना था आपको, तवाफ़ सही और कटिंग और खलास, आप हलाल हो गए क्योंकि आपको मुस्तकिल उम्रा करना था सेपरेट और फिर सेपरेट हज करना है, लेकिन यहाँ पर दोनों मिलाकर करना है, मिलाकर करने का मतलब ये हुआ कि आप हालत हिल्लत में नहीं आएंगे, हलाल नहीं होंगे जब तक कि हज से भी फारिग नहीं हो जाए, आपने अभी उम्रा किया है, उम्रे का कुछ काम किया है, हज अभी आपका बाकी है, तो आप एहराम से बाहर नहीं आ सकते। दोनों को एक साथ मिलाकर तवाफ़ करना, सही करना तो ठीक, नहीं करना तो इंतज़ार करना,
8 तारीख से जब हज के काम शुरू होते हैं तो हज मुकम्मल करना, और उसके बाद में 10 तारीख को कंकरी मार कर क़ुरबानी कर कर आपको हलाल होना है। ठीक है, तो ये हो गया हज क़िरान। मैंने दो फ़र्क बताया था ना, अभी थोड़ी देर के लिए उसको ताकि आप समझ में आए। हज इफ़राद किसको कहते हैं? हज इफ़राद, इफ़राद का लफ्ज़ ही ये बताता है कि अकेला, सेपरेट, सिंगल, सिर्फ और सिर्फ हज करना, सिर्फ और सिर्फ हज करना। कैसे उसकी तफसील? हाजी अपने वतन से आता है हज के महीनों में, मीकात पहुंचता है और वहाँ पर हज का एहराम बांधता है। कैसे? अल्लाहुम्मा लब्बैक हज्जन। ठीक है, अब हज का एहराम बांध लिया उसने, मक्का पहुंच गया। ठीक है, अब जब तक हज से फारिग नहीं होगा जब तक हलाल नहीं हो सकता, क्योंकि वो हज के लिए ही आया है, तब तक एहराम में रहेगा वो। मक्का पहुंचकर क्या काम करना उसको? मक्का पहुंचकर उसको तवाफ़ करना है, सही किया तो ठीक, नहीं किया तो कोई बात नहीं। ठीक है, अब हज का इंतज़ार करना है, 8 तारीख आएगी ज़ुल्हिज्जा को, हज करेगा, हज करने के बाद फारिग हो जाएगा 10 तारीख को, 10 तारीख का कोई भी दो काम करने से। क्या दो काम? वो कंकरी मारना एक काम हो गया, बाल कटाना दो काम हो गया। जब बाल कटा लिया तो कपड़े उतार सकता है, ये हिल्ले असगर उसको हासिल हो जाएगा। हिल्ले अकबर यानी मुकम्मल हलाल हालत कब मिलेगी उसको? जब तवाफ़ इफाज़ा कर लेगा। समझ गए? अब हज क़िरान और हज इफ़राद में मैं आपको फ़र्क बता रहा हूँ, दो जगह फ़र्क है। हज क़िरान में जब आप एहराम बांधते हैं तो अल्लाहुम्मा लब्बैक हज्जन व उमरतन साथ बोलते हैं। ठीक है, और हज इफ़राद में क्या बोलते हैं? अल्लाहुम्मा लब्बैक हज्जन फ़कत। एक फ़र्क यहाँ हो गया। दूसरा फ़र्क, 10 तारीख को आ करके जब आप अरफा से लौट कर मुज़दलिफ़ा आते हैं, मुज़दलिफ़ा से लौट कर मिना आते हैं, ठीक है, मिना आते हैं, क़िरान करने वाले को आज के दिन क़ुरबानी भी करना है वजूबन। क़िरान करने वाले को क़ुरबानी करना, इफ़राद करने वाले के ऊपर क़ुरबानी वाजिब नहीं है। अगर वो नफिल क़ुरबानी देता है तो दे सकता है, लेकिन वाजिब क़ुरबानी उसके ऊपर नहीं है। तो दूसरा फ़र्क कहाँ हुआ? क़ुरबानी के अंदर। पहला फ़र्क नीयत में और दूसरा फ़र्क क़ुरबानी में। यही दो फ़र्क है, बाकी अमल में कोई फ़र्क नहीं है। तो अभी कितनी किस्में सामने आई? हज तमत्तो, हज क़िरान और हज इफ़राद। ठीक है, अफजल कौन सा है? अब उलमा की एक जमात इसके साथ, एक जमात इसके साथ, इसके हर किस्म के हज को कुछ उलमा ने कहा ये ज़्यादा अफजल है, ये ज़्यादा अफजल है, ये ज़्यादा अफजल है, लेकिन मैं उनकी बातों को ज़िक्र करने में चूंकि वक्त लगेगा इसलिए मैं खुलासे के तौर पर बता रहा हूँ कि जिस बंदे ने अपने वतन से क़ुरबानी का जानवर ना हाँका हो, यानी जानवर साथ में ना लेकर आया हो, उसके हक़ में क्या अफजल है? हज तमत्तु। जो क़ुरबानी का जानवर लेकर नहीं आया उसके हक़ में क्या अफजल है? हज तमत्तु। क्योंकि अल्लाह अगरचे उसने, अच्छा हज तमत्तु में पहले एहराम किस चीज़ का बांधा जाता है? उम्रे का बांधा जाता है ना। लेकिन अगर कोई बंदा ला इल्मी नहीं जानता था कि मैं हज तमत्तु करना अफजल है, ठीक है, लेकिन वो क़ुरबानी का जानवर नहीं लाया और उसने क्या किया, पहले सिर्फ हज का एहराम बांध लिया उसने, ठीक है, हज का एहराम बांधा, उम्रे का नहीं बांधा, तो उसको अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इख्तियार दिया है कि मक्का पहुंचकर भी अपनी नीयत बदल सकता है। जिस तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सहाबे किराम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद कहकर बदलवाया, फरमाया कि जिसके पास अपने वतन से लाया हुआ हाँका हुआ क़ुरबानी का जानवर नहीं हो तो अपने हज के एहराम को वो उम्रे में बदल ले, उम्रा करे और फारिग हो जाए। ठीक है, और यही और इस तरह की हदीस दलील है इस बात की कि जिसके पास क़ुरबानी का जानवर अपने वतन से लाया हुआ ना हो उसके हक़ में हज तमत्तु अफजल है, लेकिन जो बंदा क़ुरबानी का जानवर लेकर आता है उसके लिए उसके हक़ में क्या है? हज क़िरान। जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत हाल थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद फरमाया, सहाबे किराम को आप हुक्म दे रहे थे जिनके पास जानवर नहीं थे क़ुरबानी के, आप फरमा रहे थे कि हज का एहराम उम्रे में बदल लो, उम्रा करो और फारिग हो जाओ, यानी हज तमत्तु करो,
قربانی خرید کر دے دینا. پھر یہ بات تو یعنی صحابہ کرام کے سامنے تھی نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو حکم دے رہے ہیں تمتو کی اور خود آپ قرآن پہ قائم ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی صورتحال کو ان کے سامنے بیان فرمایا, فرمایا لو استقبلت من امری ما استدبرت, اگر مجھے پہلے جس چیز کا حکم اللہ رب العالمین نے ہمیں دیا اگر مجھے پہلے خبر ہوتی. جو لوگ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر علم غیب ہے ان کو بھی نصیحت یہاں پکڑنی چاہیے کہ یہ فرماتے ہیں آپ لو استقبلت من امری ما استدبرت, اگر مجھے پہلے معلوم ہوتا تو میں ایسا کرتا ہی نہیں. لم اسق الہدی, میں قربانی کا جانور نہیں لاتا اپنے ساتھ. ولجعلتها عمرہ, اور اپنا بھی میں احرام عمرے میں بدل دیتا حج کے بجائے. پتہ یہ چلا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حج کے احرام کو عمرے میں تبدیل نہیں کیا, دوسرے معنی میں اپنے حج قران کو حج تمتع میں تبدیل نہیں کیا. اس کی وجہ کیا تھی کہ آپ قربانی کا جانور لے کر اپنے ملک سے آئے تھے, اپنے وطن سے آئے تھے. معلوم ہے نا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ جانور مدینہ سے لے کر آئے تھے اور کچھ جانور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا تھا کہ جا کر یمن سے لے کر آؤ, ٹھیک ہے. اور 100 اونٹ کی قربانی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی تھی حجۃ الوداع کے موقع پر. تو بہرحال بات یہ عرض کر رہا تھا میں کہ افضل کیا ہے, افضل کیا ہے تمتع. اس کے لیے افضل ہے جو قربانی کا جانور نہیں لایا, قران اس کے لیے ضروری ہے جو قربانی کا جانور لے کر آیا, ٹھیک ہے. حج افراد, جس کو قربانی نہیں دینا ہے, قربانی کی طاقت نہیں, حج افراد بھی کر سکتا ہے, وہ بھی حج ہے, آپ کا فریضہ ثابت ہوگا, اس میں کوئی دو رائے نہیں, صحیح ہے. تو یہ ہو گئی بات حج کی قسموں کی. مختصر سی بات اور کریں گے, تحمل کریں تھوڑا سا. نہیں, میرا ارادہ تھا 9:45 تک بند کرنے کا. ارکان حج, حج میں کتنے کام رکن کی حیثیت سے کیے جاتے ہیں اور کتنے کام واجب کی حیثیت سے کیے جاتے ہیں. رکن کی حیثیت, سب سے پہلا کام احرام باندھنا. احرام, اب تمتع والا اللہم لبیک عمرہ کرے گا, قران والا اللہم لبیک حجن و عمرہ بولے گا, افراد والا اللہم لبیک حجن بولے گا, ٹھیک ہے. یہ ہے پہلا رکن حج کا. نیت تو آپ کے اندر پہلے ہی ہے, نیت نہیں ہوتی اگر تو اتنی مشقت اٹھا کے اپنے ملک سے کیوں جاتے مکہ. میقات تک پہنچے آپ, اب یہاں سے حج کی شروعات ہو رہی ہے. کچھ لوگ یہاں غلطی کرتے, اللہم لبیک عمرہ بولنے کو ہی بولتے نیت کر رہے ہیں. نہیں نہیں, نیت نہیں کر رہے, نیت تو پہلے سے تھی. جیسے آپ نماز پڑھتے ہیں تو نیت آپ کی ہوتی ہے نا, جب وضو کرتے ہیں, اٹھتے ہیں, اذان ہوتے ہی آپ کے چل بھائی نماز پڑھنے جانا ہے جماعت سے مسجد میں, تو آپ اٹھتے ہیں, وضو کرتے ہیں, باتھ روم جاتے ہیں, سب کپڑا وپڑا پہن کے آپ مسجد جاتے ہیں. مسجد میں جب جا کر صف پہ کھڑے ہو جاتے ہیں تو اب نماز شروع کرنا ہے نا, پھر کیا کرتے آپ, اللہ اکبر ہے نا, یہی کرتے. اس اللہ اکبر کو کیا بولتے, تکبیر تحریمہ بولتے, ٹھیک ہے. اسی طرح آپ حج کی نیت لے کر پوری کارروائی کر رہے ہیں, اب آپ میقات پہنچ گئے ہیں, اب یہاں سے آپ کے حج کے کا آغاز ہو رہا ہے. یہاں آپ اللہم لبیک حجن بولیں, عمرہ بولیں, حج عمرہ دونوں بولیں, گویا کہ جس طرح نماز میں اللہ اکبر بولتے ہیں آپ اپنے حج کا اللہ اکبر بولنے جا رہے ہیں. بس سمجھ میں آئی. تو احرام باندھنے کو میں نے اس سے پہلے کئی بار یہ وضاحت کی ہے بہت تفصیل سے کہ یہ جو لنگی باندھ لیتے ہیں بہت سارے لوگ, اس کو احرام باندھنا کہتے ہیں اور الگ الگ مفہوم جو ہے لوگوں کے پاس. نہیں, نہیں, احرام باندھنا یہی تلبیہ پکارنا یہی احرام ہے, یہی احرام ہے, باقی چیزیں احرام کی تیاری ہیں. تو یہ پہلا رکن ہے. دوسرا رکن کیا ہے, عرفہ میں وقوف کرنا. عرفہ میں وقوف کرنا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے الحج عرفہ. دراصل حج میں بنیادی کام وقوف عرفہ ہے. تیسرا کام طواف افاضہ کرنا, تیسرا کام طواف افاضہ کرنا, اور چوتھا کام صفا اور مروہ کی سعی کرنا. یہ چار کام آپ کے کیا ہیں, حج میں رکن ہے, ٹھیک ہے. رکن ہونے کا مطلب سمجھتے ہیں, رکن ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اگر اس کو چھوڑ دیا جائے کسی عبادت میں بھی, اگر رکن آپ ترک کر دیں گے تو وہ عبادت آپ کی ناقص مانی جائے گی, درست نہیں مانی جائے گی. اب اگر کوئی بندہ میقات سے احرام باندھتا ہی نہیں ہے, یا کہیں سے بھی
मिकात से अहराम बांधना, मिकात से बांधना ये वाजिब है, लेकिन अहराम बांधना हज के लिए ये रुकन है। ठीक है, कोई बंदा जाकर मक्का बांधता है, मुश्किल नहीं, अहराम उसने बांधा, लेकिन कोई अहराम बांधता ही नहीं है, सारे काम हाजियों के करता है, फकत अहराम नहीं बांधता, तो उसका हज हो जाएगा? नहीं होगा। समझिए, तो ये अहराम और वकूफ़ अरफा, तवाफ़ इफाज़ा, काबा का एक तवाफ़ कम अज़ कम, जो तवाफ़ हज भी बोलते हैं उसको, तवाफ़ इफाज़ा भी बोलते हैं, और भी नाम है, और उसके बाद में सफ़ा मरवा की सही, ये चार काम, इन चारों में से किसी ने अगर छोड़ दिया तो उसका हज नामुकम्मल, उसका हज दुरुस्त नहीं होगा। उसके बाद कुछ काम बतौर वजूब किए जाते हैं हज के अंदर, वो मैं ज़िक्र कर रहा हूँ, उसके अलावा बाकी जितने भी काम हैं सब सुन्नत हैं, हज के सुन्नतें हैं। ठीक है, अरकान जान लिया आपने, अब वाजिबात सुनिए। अहराम बांधना रुकन है, लेकिन मैंने बताया उसके ज़िम्न में कि मीकात से ही अहराम बांधना ये वाजिब है। अब अगर कोई बंदा मीकात से अहराम नहीं बांधता है, मक्का जाकर बांधता है, या अहराम से आगे, मीकात से आगे बढ़कर अहराम बांधता है, तो उसको अगर उसने जानबूझ करके ऐसा किया है तो उसको दो ऑप्शन है। اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي।